खुश रहो बच्चों। अक्सर कर सर्दी आने से और मौसम चेंज होने से गलों में कफ आ जाते हैं। उसके लिए रातों के नींद और दिन का चैन उड़ जाता है। आज मैं आपको ऐसा इलाज बताने जा रही हूँ कि जो आपके रसोई में इजी से मिल जाता है। पतीले में 200 ग्राम दूध लीजिए। ये गैस को ऑन कीजिए, ये स्लो करिए। अब इसको उबलने दीजिए। अब इसको उबलने दीजिए हैं और 1 ग्राम हल्दी डाल दीजिए। अब इसको स्पून से ऐसे मिलाइए और अच्छे से उबाला दीजिए। अब इसमें 1 चुटकी काली मिर्च मिला दीजिए और ये स्पून से ऐसे चला दीजिए और इसमें थोड़ी शक्कर मिला दीजिए और फिर ये ऐसे स्पून से मिला दीजिए। अब गैस को बंद कर दीजिए और दूध को ठंडा करिए और उसके बाद मग में डालिए और मग में डालने के बाद इसको घुट घुट करके पी लीजिए और इसका सेवन डेली करिए।